Salutation to the God. Salutation to Lord Krishna. Lord Krishna means self-enlightenment, pure knowledge. The name of Lord Krishna, that means pure knowledge. Self-enlightenment. Except self-enlightenment is nothing. Except self-enlightenment is nothing. So we belong to the God. We all belong to the God. Because Lord is self-enlightenment. Lord means pure knowledge. So we all are belong to the God. Lord Krishna. Lord Krishna, our actual self-realism. God, pure intelligence, the nature of pure intelligence. God means nature of pure intelligence. God means pure knowledge, means self-enlightenment. So we all of the world, we all human beings, in fact, our nature with the God. God is everything. We should know two realities. We should know two things about realities. One God that is always. One, the next is imagination. The next is imagination. The old is the result of imagination. The world is the conclusion of imagination, conclusion of mind filling only. But the reality is the one, the God. Reality is only God. So we all belong to the God. Imagination of the world, that is from Brahmaji. World, that is the result of imagination of Brahmaji. But the Brahma means God. That is Lord Krishna. So we are not different from the meaning of Lord Krishna, because the meaning of Lord Krishna is pure knowledge or self-enlightenment. Bhagavan jo Shri Krishna hai, wo vastav mein keval gyan swarup hai. Bhagavan Krishna ka jo swarup hai, yatharth mein, wo hai gyan ka swarup.
वो है स्वयं प्रकाश, सेल्फ एनलाइटमेंट। भगवान श्री कृष्ण का जो स्वरूप है वो स्वयं प्रकाश है, सेल्फ एनलाइटमेंट है, इसलिए वो सब कुछ है। क्योंकि जो स्वयं प्रकाश है वो सब कुछ होता है, स्वयं प्रकाश के अलावा कुछ भी नहीं है, जो कुछ है सब स्वयं प्रकाश से प्रकाशित है, स्वयं प्रकाशित से अभिन्न, स्वयं प्रकाशित से भिन्न नहीं है। जो भी संसार दिखाई देता है स्वयं प्रकाश से अलग नहीं है, स्वयं प्रकाश से अभिन्न है। वास्तव में सारा संसार का जो स्वरूप है वो स्वयं प्रकाश ही है, केवल स्वयं प्रकाश, सेल्फ एनलाइटमेंट इन रियलिटी। द मीनिंग ऑफ लॉर्ड कृष्ण इज अ सेल्फ एनलाइटमेंट। द मीनिंग ऑफ लॉर्ड कृष्ण दैट मीन मैक्सिमम प्लेजर, मैक्सिमम प्लेजर, मैक्सिमम प्लेजेंस, द मीन्स ऑफ द मीनिंग ऑफ प्लेजेंस मीन्स फुल ऑफ प्लेजर, ऑलवेज प्लेजर। दिस इज द नेम ऑफ लॉर्ड कृष्ण। सो देर आर टू थिंग्स, वन God, that is a real, and another is a oral, that is result of imagination. संसार जो है वो कल्पना का निष्कर्ष है, संसार का जो स्वरूप है वो कल्पना का निष्कर्ष है, result of imagination, conclusion of imagination. संसार ब्रह्मा जी का है, ब्रह्मा जी मतलब संकल्प, इमेजिन, इमेजिनेशन, फ्रॉम इमेजिनेशन ऑल हैज कम, फ्रॉम ब्रह्मा जी ऑल हैज कम, ब्रह्मा जी से संसार आया है, ब्रह्मा जी से बेगर संसार नहीं आया है। आकाश, पवन, तेज, जल, पृथ्वी आदि जो है, पंचभूत का जो शरीर है जिसको संसार कहा जाता है, आया है केवल ब्रह्मा जी से, ब्रह्मा जी के बगैर नहीं आया। ब्रह्मा जी का मतलब स्टैचू ऑफ इमेजिनेशन, संकल्प मूर्ति है, उनका संकल्प से ये आया है। सो वी शुड नो अबाउट टू फैक्ट्स, वन गॉड, अनदर वर्ल्ड। गॉड इज रियलिटी, ऑलवेज रियलिटी, गॉड लॉर्ड कृष्ण ऑलवेज रियलिटी, बिकॉज the nature of Lord Krishna, that is Swayam Prakash, Self Enlightenment. Bhagavan Sri Krishna satya hai, kyunki unka swarup Swayam Prakash hai, unka swarup Swayam Prakash hai, Self Enlightenment hai, unka swarup keval gyan hi hai, only pure knowledge, pure intelligence. The meaning of pure intelligence, that is God, that is Lord Krishna. That is actually our nature. We belong to the immortal nature. हम लोगों का जो स्वभाव है
अमर से संबंध है। इस कारण ले भगवान जो श्री कृष्ण हुनुहुन्छ केवल ज्ञान स्वरूप हुनुहुन्छ हुनाले यहाँ दुईटा कुरा हामीले बुझ्नुपर्छ। एउटा कल्पना, एउटा वास्तविक। एउटा कल्पना, अर्को वास्तविक, दुईटा कुरा हामीले बुझ्नुपर्छ। कल्पनाबाट संसार आएको हो, कल्पनाको परिणाम हो संसार, संसारको बीउ हो कल्पना, तर भगवान् वास्तविक हो, यथार्थ हो। त्यसकारणले हामी सबैको सम्बन्ध वास्तवमा यथार्थसँग छ, वास्तवमा कल्पनासँग हाम्रो वास्तविक सम्बन्ध छैन, किनभने कल्पनाभित्र मृत्यु, मरण, दुःख, चिन्ता, डर लुकेर बसेको छ। तर परमात्मामा त्यहाँ कुनै दुःख, चिन्ता, डर लुकेर बसेको छैन, त्यहाँ आनन्द ही आनन्द, केवल स्वयं प्रकाश। त्यस कारणले हामीहरूको, संसारका हामी सबैको यथार्थ स्वरूप परमात्मा हो। द अनदर नेम अफ द गॉड इज गॉड श्री कृष्ण। सो श्री कृष्ण, लॉर्ड श्री कृष्ण मीन्स श्री कृष्ण गीता, वेर इज 700 वर्स, 700 श्लोक छन् श्री कृष्ण गीता। देर आर मेनी वर्स विच इज वेरी यूजफुल फॉर अस इन संस्कृत, दैट इज भक्ता मा भी जानाति या वाने सास्मि तत्त्व ततो वाम ततो ज्ञात्वा विशति तदनंतरम। चैप्टर 18 55 वर्सेस। मन मन भव मद भक्ता मद्दो जिमाम नमस्कुरु मामे वश्यसी सत्यम ते पति जाने, मामे वश्यसी सत्यम ते पति जाने। This from 18 chapter and verse 65. सर्वधर्मान् परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज अहं त्वां सर्वपापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुच। दीज आर वर्सेस फ्रॉम संस्कृत लैंग्वेज। ये जो संस्कृत का श्लोक है उसका मतलब है भक्ति और ज्ञान से परमात्मा मिल जाता है। भगवान को पाने के लिए मन को अर्पण करे और भक्ति करें, पूजा करें, नमस्कार करें, परमात्मा मिल ही जाता है। इसलिए परमात्मा सबका वास्तविक स्वरूप है। परमात्मा में रहने के लिए सारा कर्म धर्म को परित्याग करना पड़ता है, तभी परमात्मा में स्थिति मिलता है। ये सब अर्थ है वो जो संस्कृत श्लोक का। This is from Lord Sri Krishna. Sri Krishna means only pure knowledge, immortal knowledge. There is no death. There is immortality. Amarata hai. त्यसैले भगवान् श्री कृष्णलाई लिएपछि, किनकि ज्ञान स्वरूप, स्वयं प्रकाश स्वरूप, सधैँ केवल अनुभव स्वरूप भएको हुनाले हाम्रो स्थिति सधैँ मुक्त रूपमा हुन जान्छ। वास्तवमा हाम्रो स्वरूप, संसारका हामी सबैको यथार्थ स्वरूप परमात्मादेखि अलग होइन। यही कुरा आजको दिनमा हामीले लिनुपर्छ। आजको मतलब 2081 साल भाद्र महिनाको 10 गते, आज सोमबार, अकर्डिङ इङ्ग्लिस डे 2024 24 मन्थ अगस्त 26
टुडे मंडे अकॉर्डिंग तिथिजम भाद्र कृष्ण पक्ष टुडे कृष्ण जन्माष्टमी व्रताप कृष्ण Now we are telling, listening from Balaram GC, titles Advait Pradeep Saraswati from Nepal country, from Nepal Bhairava city, through media's Rupandey FM 182 megahertz, from Radio Parasi 90.2 megahertz FM, and 93.2 from Srinagar FM, from Palpatan Sen. From Butol Mukti FM 95.5 megahertz. We are listening, telling about our actual nature, that is Lord. Only Lord. The name of Lord, Sri Krishna, Sri Ram, incarnations of Lord Vishnu. भगवान कृष्ण राम भगवान विष्णु का अवतार सो वी शुड कन्वर्ट इनटू द गॉड इन दिस टाइम हम लोग परमात्मा में बदल के रहना होगा अमरता के लिए परिपूर्णता के लिए फॉर ऑलवेज फॉर रियलाइजिंग सेल्फ प्लेजर ऑलवेज प्लेजर ऑलवेज Pleasance. Now the time ending. Hariyam Tasat.